والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها الله غفور حليم سورہ مائدہ کی 100 آیتیں پوری ہو چکی ہیں 101 آیت یہ ہے اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام چیزوں کا بیان فرمایا تھا مطلق جو حرام ہے شراب ہے جوا ہے دوسری چیزیں اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے ان چیزوں کا بیان فرمایا جو وقتی طور حرام ہے ہمیشہ نہیں مثلا احرام کی حالت میں شکار وغیرہ کرنا یہ محرم کے لیے حرام ہے گویا وقتی طور ہے اور جب احرام کھل جائے گا احرام سے نکل گیا وہ حج عمرہ مکمل کر لیا تب اس کے لیے پابندی نہیں ہے اسی طرح سے حدود حرم کے اندر ایک خاص جگہ ہے اس میں تو شکار ممنوع ہے لیکن حدود حرم سے باہر نکلا تو اس میں شکار ممنوع نہیں ہے پہلے تو مطلق حرام وغیرہ کا بیان تھا اس کے بعد جو وقتی طور پر حرام ہے ان کا بیان ہوا اب یہاں ایک اور چیز اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں اس کو بھی گویا کہ ممنوع قرار دیا گیا آیت کا ترجمہ کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسوکم اے ایمان والو ایسی باتیں مت پوچھو کہ اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں ناگوار گزرے یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایمان والو تم ایسے سوالات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مت کر لو کہ اگر ان سوالات کا جواب تمہیں دے دیا جائے تو اس کی وجہ سے تم کو پریشانی ہو جائے گی تم کو وہ جواب برا لگے گا وَإِن تَسْأَلُوا عَنْهَا حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ اور اگر اب تم انہیں دریافت کرو گے ان چیزوں کو اس زمانے میں جس وقت میں قرآن پاک نازل ہو رہا ہے تُبْدَ لَكُمْ تم پر وہ چیزیں ظاہر کر دی جائیں گی عَفَ اللَّهُ عَنْهَا اس سے پہلے جو کچھ ہو چکا ہے اس سے اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا واللہ غفور حلیم اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والا اور بہت ہی حلم والا ہے یہ کیوں فرمایا گیا کہ اگر آپ سوال کریں گے اور سوال مت کرو اگر جواب دیا جائے گا اصل میں مطلق سوال پوچھنا ممنوع نہیں ہے حج کے بارے میں کسی نے سوال پوچھا حضرت میں یہ کام کرنا ہے میں کیسے کروں کیا کروں اس کی ممانعت نہیں ہے بلکہ یہاں مراد فضول سوالات ہیں کہ یہ اصل عادت تھی بنی اسرائیل کی بنی اسرائیل بہت زیادہ سوالات کرتے تھے اپنے انبیاء علیہ السلام سے ان کا تذکرہ خود قرآن پاک میں بھی ہے ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل اے ایمان والوں کیا تم بھی یہ چاہتے ہو کہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تم سوالات کر لو جیسے اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے سوالات کیے گئے تھے بنی اسرائیل جیسے سوالات کرتے تھے بات مانتے نہیں تھے بات میں بات نکالتے تھے بال کی خال اتارنا چاہتے تھے کبھی تو بتا دیا کہ جب تک ہم کلام نہیں سنیں گے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اللہ کا کلام آپ ساتھ لائے ہیں وہاں پہنچنے کے بعد اللہ کا کلام سن لیا پھر کہنے لگے کہ ہم تو اس پر اعتماد نہیں کریں گے معلوم نہیں کہ یہ کون بول رہا ہے جب تک ہم اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھیں گے تب تک تو ہم بات نہیں مانیں گے قالوا یا موسیٰ لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة اسی طرح سے آپ نے فرمایا کہ
भाई गाय जबा कर लो। वापस कहने लगे क्या आप हमसे मजाक कर ले कर रहे हैं। कालू अतत्तखुदुना हुजुआ, फिर कहने लगे ठीक है गाय जबा करनी है, भाई किसी एक गाय को पकड़ लो जबा कर लो। कहने लगे वो गाय कैसी होनी चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए, उसकी उम्र कैसी होनी चाहिए। तो जाहिर सी बात है ये तो भेजा सवालात है। इसलिए फरमाया क्या आप भी ऐसा ही चाहते हैं जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को सवालात किए गए थे, और आप भी ऐसा चाहते हैं। तो पाबंदी लगा दी गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसे सवालात मत किया करो। सवाल क्यों, सवाल करना मना है क्या? फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम का तो काम ही यही था कि अल्लाह के अहकाम को जू का तू पहुंचाए लोगों को। ये नहीं कि नौजुबिल्ला में जरा भूल गए या अल्लाह ताला ही भूल गए कि ये अहकाम उनको देने थे, अल्लाह ताला को याद न रहा, जिब्रील अलैहिस्सलाम को याद न रहा, या अल्लाह के नबी सल्लम को सहा हो गया, निश्चयन हो गया, वो चीज जो पहुंचानी थी वो भूल गए, वही नाजिल हुई थी आप याद नहीं रहा। ऐसा नहीं, बल्कि जो जरूरी चीजें होती थी अल्लाह के नबी सल्लम खुद उन चीजों को फरमाया करते थे। कभी आप खुद तरगीब देते थे, मजमा खामोश है, आप खुद इरशाद फरमाना शुरू करते थे, कभी तरगीब देते थे। एक मौके के ऊपर आप सहाबे किराम बैठे हुए थे, आपने खुद इधर से शुरुआत की, फरमाया मैं या खुद अन्य हाउलाइल कलिमात, है आप में से कोई शख्स जो मुझसे ये कलिमात सीख ले, फयामल बिहिन्न, उन कलिमात पर अमल कर ले, और यो अल्लिम मैं यामल बिहिन्न, और सिखाए उन शख्सों को उन लोगों को जो उस पर अमल कर ले। ये आपने खुद फरमाया कि कौन है आप में से, मैं इस वक्त कुछ कहना चाहता हूं, बताना चाहता हूं ताकि वो उसको हासिल कर ले। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, कुल तो आना, मैंने अर्ज किया हजरत मैं हाजिर हूं, आपने मुझे करीब बुलाया, अपने दस्ते मुबारक में मेरे दस्ते मुबारक को रख लिया, वो अद्दा खमसन, पांच चीजें आपने गिनाई। बहरहाल इस तरह से एहतमाम था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी किसी के कंधे पर अपना दस्ते मुबारक रखा और नसीहत शुरू कर दी, कभी अचानक अपने दौलत खाने से बाहर तशरीफ लाए और कोई इरशाद फरमा गए। एक मरतबा चंद साहबा आपस में बैठे हुए बहस कर रहे थे तकदीर के बारे में, आप फौरन अंदर से निकल आए और बहुत ही नाराज हो गए थे। फरमाया कि अभी हाजा उमीर तुम, क्या इसी चीज का हुक्म आपको दिया गया है कि आप बहस कर लें तकदीर के बारे में? इससे पहले बहुत सारे लोग हलाक हो गए जिन्होंने तकदीर के बारे में बहसें शुरू कर दी, आपका काम तो बस अमल करते रहो। फौरन निकल आए उस वक्त। इसी तरह से दो तीन साहबा खिदमत में हाजिर हुए थे, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा अल्लाह के नबी ससम क्या क्या इबादत करते हैं, उनको बताया गया इस तरह से। अब वो वापस निकले, कहने लगे कहां हम कहां रसूलुल्लाह ससम, आप तो बख्शे बख्शाए हैं, हमें तो चारा ही नहीं, हम तो बहुत इबादत करेंगे। एक ने कहा कि तो रात भर को तो मैं नमाज पढ़ता रहूंगा, एक ने कहा मैं तो दिन भर रोजा रखा करूंगा, एक ने कहा तो मैं तो निकाह ही नहीं करूंगा। ये बातें आपको मालूम हुई, आप वापस तशरीफ लाए, आपने फरमाया कि आप लोग ऐसी बातें करते थे? उन्होंने कहा जी। फरमाया कि सुनो, मैं आराम भी करता हूं, जागता भी हूं, मैं रोजा भी रखता हूं, कभी नहीं भी रखता हूं। इसी तरह से निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। फिर आपने तमाम उमूर के बारे में फरमाया फमन रगीबान सुन्नति फलह से मिलनी, जिसको मेरा तरीका पसंद नहीं वो मेरा नहीं। तो इस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे था अहकामत का पहुंचाना, आप उसमें कैसे तगाफुल बरत सकते थे? इसलिए आप खुद ही इरशाद फरमाते थे, लेकिन बहुत सारी चीजों के बारे में आपने खामोशी इख्तियार की। क्या की? खामोशी इख्तियार की। खामोशी क्यों इख्तियार की? इस वजह से ताकि उम्मत को सहूलत रहे, उसमें उम्मत को आसानी रहे। बाद में मुज्तहिदीन आएंगे और अपने अपने एतबार से क्या करेंगे, इज्तिहाद करेंगे, रास्ता खुला रखा। तो उम्मत की सहूलत के एतबार से इसी तरह से यहूद कभी कभी आते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और फजूल सवालात करते थे, तो उन पर भी पाबंदी लगानी थी। रिवायत है बुखारी शरीफ में, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कान कौमुन यसअलून रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिहज़ाअन, कभी कभी बतौर मजाक के भी मुनाफिकीन मजलिस में आते थे, मतलब मजाक भी करते थे और यूं ही कोई खामखा सवाल पूछते थे, पाबंदी लगा दी गई सवाल ऐसे मत किया करो। ऐसे एक मौके पर एक शख्स ने कहा मन अभी मेरा बाप कौन है, मेरा बाप
तो उसने ये क्यों पूछा मेरा बाप कौन है? उसकी वजह यह है कि बाज लोग जमाने जाहिलियत से ही उसके नसब पर तान करते थे कि यूसुन शायद पानिस मलसुन के तान करते थे। तो उसने पूछा मन अभी, आपने फरमाया हुज़ाफ़ इब्न क़ैस, फरमाया साफ, और अपने बाप का नाम बताया। मालूम हुआ कि जो लोग उसको तान करते थे वो गलत था। बहरहाल उसकी वालिदा ने उसके बाद ये बात सुन ली और कहा बेटे अफसोस है मुझे कि आपने तो मुझे रुसवा कर दिया। अगर वहां अल्लाह के नबी सम और किसी का नाम लेते तो बताओ मेरी इज्जत का क्या होता? क्या आपने मुझे जमाने जाहिलियत की तरह समझा है? मैंने कोई खयानत नहीं की है, आप अपने बाप के हैं। तो हुज़ाफ़ा के उन्हें वापस जवाब दिया कि कसम अल्लाह तबारक ताला की, अगर अल्लाह के नबी से मुझे किसी हबशी गुलाम काले की तरह नस्बत करते मैं उसी को अपना बाप मानता। तो बहरहाल जाहिर सी बात है ऐसे सवाल हैं, अगर जवाब सही दे दिया जाए तुम्हारा बाप वो है, सही का मतलब जवाब तो सही दे दिया, लेकिन कभी वो भी हो सकता है ना कि बाप कोई और था, तो कितनी शर्मंदगी रुसवाई होगी। इसीलिए एक शख्स ने कहा भैया कुल रज नाकती अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी ऊंटनी गुम होगी, मुझे बताइए वो कहाँ है। तो इस तरह के सवाल जब होने लगे तो ये आयत नाजिल हुई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशय्यिन इन तुबदलकुम तसूकुम, ऐसे फजूल सवाल न किया करो, कोई अहम सवाल हो तो उसमें तो कोई हर्ज नहीं है। इसी तरह एक मौके पर अल्लाह के नबी सबसे सवाल लोगों ने शुरू कर दिए। जब सवाल करते हैं तो फिर सवाल का सिलसिला तो थमता नहीं। बाज हजरात होते हैं भाई बयान के बाद सवाल जवाब होगा, अब खम खम एक एक, एक सवाल करेगा, एक सवाल महाज गोविंद किसी सवाल पौधे, अब वो उसका सवाल पूछेगा, तो ये सिलसिला कहां खत्म होगा। तो इस तरह से जब देखा अल्लाह के नबी सब नाराज हो गए और आपने फरमाया कि पूछो जिसको जो पूछना है, बार बार पूछो जिसको जो पूछना है, तो हजरत उमर फारूक समझ गए कि हजरत तो नाराज हो, घुटनों के बल बैठे, कहा रदीना बिल्लाहि ताला रब्बा अबिल इस्लाम दीना अभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक और मौके पर भी उन्होंने ये फरमाया है जब आप तौरात के औराक पढ़ते थे और इसमें फरमाया कि औज़ु बिल्लाह मिन ग़ज़बिही व ग़ज़बि रसूलिही, मैं अल्लाह की नाराजगी और अल्लाह की नाराजगी से मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूं, उनको बचाइए अल्लाह ताला, हुज़ूर नाराज हो गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल ये फरमाया कि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुम फजूल सवालात न किया करो, अगर जवाब दे दिया जाएगा या तो तंगी में पड़ जाओगे, क्यों, या तो सवाल होगा अहकामात के बारे में, किसके बारे में, अहकामात के बारे में सवाल होगा, सवाल के ऊपर सवाल, सवाल तंगी में पड़ जाएंगे। कैसे, जैसे रिवायत है एक शख्स ने अर्ज किया अक्रा बिन हाबिस ने रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी ने फरमाया हज फर्ज है क्या? उन्होंने कहा अब कुल्ला आमीन या रसूल अल्लाह, क्या हर साल हज फर्ज है? आप खामोश रहे। उसने फिर दोबारा दोहराया क्या हर साल हज फर्ज है? आप फिर खामोश रहे। उसने फिर तीसरी मतलब सवाल किया क्या हर साल फर्ज है? फर्ज है। आप नाराज हो गए, आपने फरमाया कि वलो कुल तो नाम लवाजबत वलम वलम्मा फस्ता वलम फस्ता अता तुम, फरमाया कि आपने अगर मैं हां कहता, अगर मैं तो वाजिब हो जाता हर साल और फिर तुम इतनी ताकत न रखते, वलम दस्ता तुम तो तुम फिर इसकी ताकत न रखते। यह मतलब है कि अगर मैंने हां कह दिया होता तो हर साल फर्ज होता, फर्ज हो जाता, तो फिर कैसे तुम हर साल फर्ज कर लेते, हज को कैसे करोगे हर साल, तो मुश्किल है। इस तरह से इस तरह के सवाल जो आए आप जो है वो ममानित की गई। आपने फरमाया जरूरी मा तरफ तुकुम, फरमाया कि जो चीजें मैं छोड़ देता हूं जिसकी मैं वजाहत नहीं करता हूं मुझे भी छोड़ दो। फैनमा हाल का मन का नकब लकुम भी कसरत सवाल ही, फरमाया कि इससे पहले जो लोग थे वो तो हलाक हो गए कसरत सवाल की वजह से, उन्होंने अपने अम्बिया अलैहिस्सलाम से बहुत सारे सवाल किए और जब वहां से जवाब भी आ गए फिर वो उन चीजों को निभा न सके। तो बहरहाल इसमें यह फरमाया कि बिला जरूरत सवाल नहीं करने चाहिए। अब इसमें एक टुकड़ा और है, उसके बाद ये बात जरा और वाजह हो जाएगी। फरमाया कि वइन तसअलु अनहा हीन युनज्जलुल कुरान, और अगर आप लोग पूछेंगे उस चीज के बारे में नुज़ूल कुरान के वक्त, किसके वक्त कुरान शरीफ नाजिल हो रहा है
तुम तलकुम आपको बता दिया जाएगा। मतलब यह है कि बदरे वही आपको उस सवाल का जवाब मिल जाएगा। अभी अलग मसला है कि वो जवाब आपको नागवार गुजरे या आपको मशक्कत उसमें पड़ जाए, वो तो अलग मसला है, लेकिन जवाब तो मिल जाएगा, जवाब तो मिल जाएगा। मालूम यह हुआ कि इसका ताल्लुक तो उसी जमाने के साथ है जब कुरान पाक नाजिल होता था। हजरत अल्लामा अनवर शाह साहब कश्मीरी अलैहि रहमा ने खत्म नबूवत के जो दलाइल दिए है कुरान पाक से, उसमें यह भी फरमाया ही नहीं नजल कुरान, कि जब कुरान पाक नाजिल हो रहा है उस वक्त आप पूछेंगे तो जवाब आ जाएगा। इसका मतलब है कि इसके बाद वही का सिलसिला खत्म हो जाएगा, इसके बाद वही का सिलसिला किसी पर वही नहीं आ सकती है। ये तो कुरान पाक खुद फरमाते हैं ही नहीं नजुल कुरान, नजुल कुरान के वक्त सवाल करोगे जवाब मिल जाएगा। इसी तरह से उन्होंने अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूना सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून, उसके आखिर में जो है वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आख़िरति हुम युक़ीनून, उससे जी रसूलुल्लाह को खातिमुन नबीन साबित किया है। उसमें कैसे साबित हो जाएगा कि अल्लाह के नबी आखिरी नबी है? देखिए ईमान वालों की सिफतें अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं, वल्लज़ीना युमिनूना जो लोग ईमान लाते हैं, बिमा उन्ज़िला इलैक जो कुछ आप पर नाजिल हुआ है, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक जो आपसे पहले नाजिल हो चुका है उस सब पर ईमान लाते हैं, वमा उन्ज़िला बादक का तज़किरा वहां नहीं है। मालूम हुआ कि जो आपसे पहले नाजिल हो चुका है उस पर भी ईमान वाले ईमान लाते हैं और जो आप पर नाजिल उस पर भी, अगर आपके बाद भी वही नाजिल होती तो इस उम्मत की खसूसियत थी वो जरूर उस पर भी ईमान लाते। तो हजरत ने वहां फरमाया है कि ये आयत खत्म नबूवत के ऊपर गोया कि सराहत कर रही है कि रसूल पाक सल्लम के बाद अब नजूल वही का जो है सिलसिला वो खत्म हो जाएगा। तो इसमें फरमाया कि रसूल पाक सल्लम के ऊपर जब वजी नाजिल हो रही है उस वक्त आप सवाल कर लेंगे, सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा, उसके बाद नहीं। अब सवाल यह है कि ठीक है उस वक्त तो ये फजूल सवालात ये करना तो ममनू था कि क्या आज भी ममनू है? उसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मिन हुस्नि इस्लामिल मरी तर्कुहु मा ला यानीही, फरमाया कि किसी शख्स का इस्लाम उस वक्त मुकम्मल समझा जाता है और मुजय्यन समझा जाता है जब ला यानी चीज उसकी जिंदगी से निकल जाए। यानी माने मुराद, ला यानी माने फजूल जिसका कोई मकसद न हो, यानी माने मकसद, ला यानी माने बेमकसद। तो बेमकसद चीजें, बेमकसद कलाम, बेमकसद काम जब तक आदमी के साथ रहेगा तब तक यह बताया जाएगा कि इसके अंदर कमाल नहीं आया अभी इस्लाम के एतबार से, जब ये चीजें निकल जाएंगी तो वह कि कमाल आ चुका है। तो फरमाते हैं कि आज भी अगर उलमा से ऐसे सवाल किए जाएंगे जो गैर जरूरी है, जिनका ताल्लुक न अकीदे है इसके साथ है न अमल के साथ है, उसको भी उलमा ने ममनू फरमाया है। इसलिए उलमा के नाम के काम बहुत होते हैं, मशगूल होते हैं। आप किसी ने पूछा कि नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती की लंबाई कितनी थी? अब जाहिर सी बात है अव्वलन तो वो किश्ती देखी नहीं भी किसी ने, और ये एक ऐसा सवाल है कि जिसका ताल्लुक ना अकीदे के साथ है ना अमल के साथ है। तो इस तरह के सवाल अगर कोई कर लेगा तो जाहिर सी बात है इसमें तज़िया औकात के सिवा और कुछ नहीं। बात लोग आज भी फोन भी करते हैं क्या जाए जो लड़की मम से तो मैं तो या सियात मुझे आख बट लड़की आख मुसलमान लड़की तो इमन क्या करो, मुझसे भी पूछते हैं। मैंने पूछा कि ये किस जगह में ये वाक्य हुआ है, मैं तो का सब दे मतलब पुलवाम सब दे हुआ, पापुर सब दे हुआ, शहर सब दे हुआ, ये का जो गांव में का मगर पर्सन मुझे अच्छा ये फर्जी मिसाल पर्सन मुसलमान ठीक छू। जब ये वाक्य कहीं पेश होगा आ जाएगा वाक्य पेश, क्या वो फोन नहीं कर सकते उस वक्त? मैं वो लोग तो खुद उसको ढूंढेंगे ना भाई ये दो लाशें हैं इनका क्या करेंगे। तो जिस तरह वो कफन दफन का इंतजाम करेंगे वो मसला भी उस वक्त पूछेंगे, उनके पास भी मोबाइल होगा। तो मैं उनसे कहता हूं कि भाई आपने तो मेरा वक्त भी जाया कर लिया इसलिए कि मैं मशगूल आदमी हूं और खुद अपना वक्त भी जाया कर लिया और एक काल अपने जिम्मे चढ़ा दिया आपने। सवाल क्या है, ये तो फर्जी सवाल है ना। तो जिस वक्त ये वाक्य जिस वक्त सामने आएगा वाक्य उस वक्त भी तो लोग होंगे ना, उनके सामने होगा तो वो उसका हल नहीं ढूंढेंगे। अब ये है छोनन म्याज सवाल उसके नोताजी पकड़ से घोड़ा मुस्किन घोड़ा ठूल, तो जाहिर सी बात है ये फजूल सवाल है ना। अब ये किसको मालूम है कि अल्लाह ताला ने पहले अंडा पैदा फरमाया या पहले मुर्गी पैदा फरमाई? तो जाहिर सी ऐसे सवाल उलमा के सामने कर लो, उनसे पूछ लेना, ये बिल्कुल जो है वो गलत बात है।
इसलिए फरमाया ये हुक्म आज भी है। और कभी ऐसा भी होता है कि एक आदमी जो है दूसरों का इम्तिहान लेने के लिए, ताकि वो सबके सामने जवाब न दे सके, इस तरह बाज लोगों की आदत होती है, वो सवालात कर लेते हैं। मकसद उसका क्या है? यानी मकसद उसका मालूम करना नहीं है। इस तरह के जितने भी सवालात आएंगे वो सब इस ममानत में आएंगे, ला तसअलू अन अशयाइन तुबदलकुम तसूकुम। तो यह फरमाया, अब सवाल है कि इससे पहले भी तो सवालात कुछ किए थे सहाबे किराम ने, तो उसका जवाब क्या है? उसमें तो गुनाह नहीं होगा। फरमाया अफल्लाहु अन्हा, अफल्लाहु, अल्लाह ने माफ कर दिया इसके बारे में, यानी इससे पहले जो सवालात इस तरह के हो चुके हैं, अल्लाह से फरमाया जाओ मैंने उसको माफ कर दिया, लेकिन आइंदा ख्याल रखना, आइंदा ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। वल्लाहु गफूरुन हलीम, अल्लाह ताला मगफिरत करने वाली हलीम भी। फिर दूसरी बात यह है कि एक आदमी किसी आम आदमी से मजाक करेगा, वो भी मजाक है, लेकिन नौजुबिल्लाह मिन ज़ालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई आदमी बतौर मजाक के कोई बात पूछे, तो दोस्तों ईमान वाला तो ऐसा कर ही नहीं सकेगा, ये तो तय है। लेकिन अगर कोई काफिर भी करेगा तो उसकी बदबख्ती में इजाफा होगा। इसलिए आपने फरमाया कि ऐसे सवालात नहीं करने चाहिए। हाँ उस्ताद शागिर्दों से उनका जहन तेज करने के लिए या जो सबक को पढ़ा चुका है उसके लिए तलबा से वो सवालात कर सकता है, कभी वो फर्जी सवाल भी बना सकता है। तो उसका मकसद उस वक्त क्या होता है? उस वक्त मकसद होता है कि ये तालीम है, ताकि इनका जहन तेज हो जाए और ये मसाइल हो सकता है इनके सामने पेश आ जाए। उसके लिए जब इफ्ता में मश्क होती है तो असातिज़ा फर्जी सवाल बनाते हैं, सवाल बना लिए, अगर इसका जवाब लिख के लाओ, इसका जवाब, तो वहां एक मकसद होता है। तो बहरहाल इस तरह फरमाया कि अल्लाह ताला ने इससे पहले जो कुछ हो चुका है उसको माफ कर दिया। फिर अल्लाह तबारक ने फरमाया, देखो ये जो तो सवालात कर लेते हो, इससे पहले लोगों ने सवालात किए और बर्बाद हो गए। कद सअलहा कौमुम मिन कब्लिकुम, कद सअलहा, बेशक एक कौम ने आपसे पहले ऐसे सवालात किए अपने अंबिया अलैहिस्सलाम से, सुम्मा असबहू बिहा काफिरीन, फिर वो उसकी वजह से काफिर हो गए। उसकी वजह से वो काफिर होने का मतलब एक तो कि मुनकिर हो गए, मतलब ये है कि ऐसे अहकामात के बारे में उन्होंने पूछगछ की और वो चीज उन पर लाजिम हो गई, फिर वो कर न सकी, या जिन वाकियात के बारे में उन्होंने सवाल किया था वो वाकियात जब उनको सुनाए गए तो कोई इबरत उनको हासिल नहीं हुई। किसी ने नूह अलैहिस्सलाम का वाकया पूछा, किसी ने कौम आद और कौम समूद का वाकया पूछा, वाकया बता दिया गया इस तरह हुआ, तो आदमी को मुतासिर होना चाहिए, मुतासिर नहीं हुई। इसलिए फरमाया इससे पहले भी लोगों ने ऐसे सवालात किए और उन सवालात के बाद के वो क्या हो गए? उसके मुनकिर हो गए, उसका नुकसान उनको उठाना पड़ा। एक हदीस में है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान की बदबख्ती के लिए यही काफी है, और बड़ा बड़ा मुजरिम है वो शख्स जिसके सवाल की वजह से उम्मत के ऊपर तंगी आ गई। एक चीज हलाल थी, उसके सवालात करने की वजह, बार बार सवाल करने की वजह से वो चीज उम्मत के ऊपर फिर हराम हो गई, कितनी तंगी हो गई। इस तरह आपने फरमाया। तो अब तो इसका एहतमाल नहीं है कि जो चीज हलाल है तो उसको हजार सवाल कर ले तो वो हराम कैसे हो जाएगी, जो चीज हराम है उसको हजार मरतबा सवाल पूछे वो तो हराम ही रहेगी। आज तो हलाल हलाल का मसला नहीं है, आज यही मसला है कि कोई फजूल सवाल नहीं करना चाहिए। तो पाबंदी लगा दी गई फजूल सवालात के बारे में भी, और जो हराम चीजें उसको बताया गया। अब आगे एक खास रस्म के बारे में अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं, ये रस्म जो थी ये अहले अरब के यहां थी। क्या फरमाया? मा जअलल्लाहु मिन बखीरतिन वला साइबतिन वला वसीलतिन वला हाम ولكن كفروا يفترون على الله الكذب واكثرهم لا يعقلون। मुशरिकीन मक्का के यहां तरह तरह खराबियां थी। एक खराबी यह भी थी कि वो जानवरों को बुतों के नाम पर छोड़ते थे। मसलन किसी जानवर को छोड़ा, भाई इसका दूध हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, बस इसका दूध तो वक्फ है बुतों के लिए। किसके लिए? बस उसका दूध लिया जाता था, बुतों के सामने रख दिया जाता था। हालांकि कुत्ते आके उसको, बिल्लियां आके उसको क्या करती थी? दूध पी लेती थी। तो ये तो इस तरह से किसी जानवर को कहते थे इसके ऊपर सवारी हराम है, ये मैंने फलां बुत के नाम पर सवारी छोड़ दी है। कभी कभी सांड जिनको हम यहां कहते हैं, तो जो होते हैं ऊंट वगैरह, या तो बैल वगैरह को छोड़ देते हैं, तो उसको छोड़ देते थे, भाई इसको हाथ नहीं लगाएगा कोई। अहले अरब उनका एहतराम भी करते थे उन जानवरों का, और अगर किसी के खेत में चला जाए, मिसाल के तौर पर किसी के घर में चला जाए
पानी पीना शुरू कर दे तो वो पानी से उसको रोकते नहीं थे, वो समझते थे ये तो मुतबर्रक जानवर है। तो उसी के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया ये मैंने मशरू नहीं किया, ये मेरा हुक्म नहीं है कि इन जानवरों का एहतराम करो और अपने लिए इनको इस्तेमाल करना हराम समझो, कि न दूध इस्तेमाल करते हो न उनके गोश्त को इस्तेमाल करते हो और न उन पर सवारी करते हो, ये सब मैंने कुछ नहीं किया, ये झूठ बांध रहे हैं तुम्हारे पुराने लोग हमारे ऊपर, ये फरमाया। इसमें तो एक दो तीन चार जानवरों का तज़किरा है, एक है बहीरा, एक है साइबा, एक है वसीला, एक है हाम। अब इसकी मुख्तलिफ तशरीह की गई है, एक तशरीह तो हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब अलैहि रहमत की है, वो इमाम बुखारी अलैहि रहमत उसको नकल किया है। वो तशरीह क्या है, वो तशरीह हजरत ने यह फरमाई है कि बहीरा ये उस जानवर को कहते थे जिसका दूध ये बुतों के नाम पर वक्फ कर देते थे, वो कोई भी जानवर हो, वो बकरी भी हो सकती है और ऊंटनी भी हो सकती है, बहरहाल उसको बहीरा कहते थे, ज्यादातर तो ऊंट ही का तज़किरा आता है या ऊंट वहां होते थे। साइबा वो जानवर जो बुतों के नाम पर छोड़ दिया जाता था, उसको सवारी ववारी नहीं करते थे, जैसे सांड होता है यहां बाज जो है हिंदुस्तान वगैरह में, उसको कोई हाथ नहीं लगाता है, वो छोड़ दिया जाता है, वो बहुत मोटे ताजे हो जाते हैं वो। इसी तरह से एक और जानवर ऊंट होता था, उसको वो हामी कहते थे, तो वो नर ऊंट था, एक खास किस्म का, उसको बुतों के नाम पर छोड़ते थे, उससे भी कोई आदमी हाथ नहीं लगाता था और न उसे कोई छेड़ता था। एक जानवर और होता वसीला, यह ऊंटनी होती थी जो मुसलसल मादा बच्चे जनती रहे तो उसके बाद उसको भी बुतों के नाम पर छोड़ देते थे। तो मुख्तलिफ किस्म की तशरीहात इनके अंदर आ चुकी है, एक तशरीह तो यही हुई जिसको मैंने बता दिया, और एक तशरीह और भी है। बहीरा वो ऊंटनी थी जो 10 बच्चे जनती थी, कितनी, आखिरी बच्चा उसका नर होता था, तो कान चीर के उसको छोड़ देते थे, हर आदमी देखता था इसका कान चीरा हुआ है, तो इसलिए उसको कोई हाथ नहीं लगाता था, तो आजाद वो ऊंटनी फिरती रहती थी, जहां जी चाहे वहां जाए, तो उसे कोई काम भी लिए नहीं जाता था। साइबा वो ऊंटनी थी जो देवी और देवता के नाम पर उसको छोड़ दिया जाता था, उसको कोई रोक टोक नहीं करता था। वसीला इसी तरह से वो ऊंटनी थी, वो तो इसमें भी आ गया कि जो बच्चे जनती थी बराबर, तो मादा बच्चे जनने वाली थी, तो उसको फिर और कोई नर बच्चा उसने जना नहीं, उसको ऊंटनी बुतों के नाम पर उसको छोड़ दिया जाता था। तो यह फरमाया ऐसे आखिरी जानवर है नर ऊंट का, एक खास किस्म होता था, उसको भी आजाद छोड़ दिया जाता था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मा जअलल्लाहु मिन बहीरा, अल्लाह तबारक ताला ने बहीरा नामी जानवर को, वला साइबा, साइबा नामी जानवर को, वला वसीला, वसीला नामी जानवर को, और हामी नामी जानवर को अल्लाह ताला ने मशरू नहीं करार दिया। ये लोग इनको समझते थे इससे अल्लाह ताला हमें राजी हो जाएंगे, उनका कुर्ब हमें मिलेगा, इस वजह से ये छोड़ते थे बुतों के नाम पर। इसलिए फरमाया वलाकिन्नल्लज़ीना कफरू यफ्तरूना अलल्लाहिल कदिब, मैंने इन चीजों को जायज करार नहीं दिया, न मेरा ये हुक्म है, ये तो बल्कि इन काफिरों ने अल्लाह ताला के ऊपर झूठ बांधा है। वो अक्सर हम लायाकिलून, अक्सर तो इनमें बेवकूफ है, अक्सर तो इनमें इनको तो अकल भी नहीं है, तो जानवर अपने घर का है उसको हाथ भी न लगाए, ये अहकाम मैंने नहीं दिए हैं, ये फरमाया। इससे मालूम होता है कि जिस चीज का शरीयत में सबूत न हो और उसको खमखम लोगों ने यूं ही बना लिया हो, शरीयत के खिलाफ हो, उन चीजों को क्या करना चाहिए, इससे पता चलता है कि अगर जानने वाले हैं, हिदायत याफ्ता हैं, तब तो उनके भी तो चलना ही पड़ेगा, इसलिए कि कुरान पाक में भी है इदन सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमको सीधा रास्ता दिखाइए, सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता दिखाइए, उन लोगों के रास्ते पर हमको चलाइए जिन पर आपने इनाम फरमाया है। इन्हें मतलब है हम वही रास्ता चाहते हैं कि वो लोग जो इस रास्ते से चले हुए हैं, जिन पर आपने इनाम फरमाया उनको नवाजा, आप उसने फरमाया वो नबीयीन है, सिद्दीकीन है, शुहदा है और सालिहीन है, जितने भी आ चाहे, तो आदमी तो खुद मांगता है अल्लाह ताला से मुझे सिरात तकीम दिखाए, लोगों का जिस तरह वो चले हैं मैं भी चलूं। तो यहां ये फरमाया कि आबा व अजदाद की तकलीद उस वक्त हराम हो, नाजायज है, जब वो बिल्कुल शरीयत के क्या हो, खिलाफ हो, जाहिल है। इसी तरह से बहुत सारे लोग जो है वो जब उनके सामने कुरान पाक पेश किया जाता है, शरीयत पेश की जाती है, तो वो तो उसको मानते नहीं, वो कहते हैं मैं शपीरन मुनमुत की चर्च पढ़ गहरी नमाज,
बात समझ आ गई। मस्तुराचन अश्पीरन उम्र सहज पढ़ पत्थर भी थी नमाज, तो उनको बताया जाता है कि आप नीचे बैठ के फर्ज पढ़नेंगे तो फर्ज अदा ही नहीं होगा। इसी तरह से बहुत सारे लोग शरीयत पर चलते नहीं है, वो कहते हैं कि नमाज के जुलूस नमाज। कल भी मेरे पास एक मसला आया था कि एक शख्स है वो कहता है कि नमाज तो असल में दिल की नमाज है, जिसमें नमाज पढ़े न पढ़े असल तो दिल है, अगर किसी का दिल अल्लाह के साथ मशगूल है नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैंने उससे कहा भाई नमाज जो है फर्ज रूह पर नहीं है, ये जिस्म पर फर्ज है। किस पर? मैंने कहा वजू जिस्म पर फर्ज है, गुस्ल जिस्म पर फर्ज है, मिसवाक करने का आपने हुक्म दे दिया, मस्जिद जाने का हुक्म आपने दे दिया, ये सारे अहकाम आपने जिस्म के बताए, रूह का कोई हुक्म इसमें नहीं है। तुम जो कहते हो कि रूहानी पढ़ नमाज बस न, मैंने कहा नहीं, रुकू तो सजदा तो जिस्म कर लेता है, तो ये जहालत की बात है। बहरहाल ये फरमाया इसमें, आगे एक हुक्म दे दिया सहाबा किराम को भी और तमाम दुनिया के मुसलमानों को। क्या फरमाया? सहाबा किराम को बहुत अफसोस होता था कि ये लोग कलमा क्यों नहीं पढ़ते, हम इनको समझाते हैं ये लोग वापस क्यों नहीं आते, बड़ी मेहनतों के बावजूद भी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बस अपनी फिक्र कर लो, छोड़ दो इनको, अपनी फिक्र कर लो। और क्या फरमाया? या अय्युहल्लज़ीना आमनु अलैकुम अन्फुसकुम, ए ईमान वालो अपनी फिक्र कर लो। अपनी फिक्र क्या मतलब अपनी फिक्र कर लो? इसका मतलब और किसी की फिक्र मत करो, नहीं। ये उस वक्त है जब आपने मेहनत कर ली, अमर बिन मारूफ करते रहे, नहीं मुनकर करते रहे, लेकिन लोगों ने बात मानी नहीं, उनके पीछे फिर हाथ धोकर पढ़ना नहीं चाहिए, न माने छोड़ दो। फरमाया बस तुम्हारा आपका काम तो क्या है, बताना है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी यही फरमाया, लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आप उनके आपके जिम्मेदार नहीं है कि आप जबरदस्ती उनको मनवाए, कुछ भी नहीं। इन्नमा अलैकल बलाग, आपके जिम्मे तो पहुंचाना होता, आप पहुंचा चुके हैं। इससे उलमाए किराम ने एक मसला निकाला है कि एक आदमी मेहनत करता है किसी बस्ती पर और कहीं, वो मेहनत करता रहे, वो मेहनत करता रहे, लेकिन अगर मालूम हुआ कि ये लोग तो मानने के लिए तैयार नहीं, मानते नहीं, तो ज्यादा गमजदा न हो जाए, अलबत्ता अपने इस्लाह की फिक्र करे। अलैकुम अनफुसकुम, यह अजीब जुमला है, अलैकुम अनफुसकुम का मतलब कि अपने फिक्र हमेशा करते रहो। तो इसमें फरमाया कि मुकदम अपनी फिक्र भी है, क्या है जी, वाया क्या शख्सी फिक्र भी होनी चाहिए और फिर इज्तिमाही फिक्र भी होनी चाहिए। इसलिए फरमाया ए ईमान वालो अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपनी फिक्र में लगे रहो, ला यदुर्रुकुम मन दल्ला, जो आदमी गुमराह हो गया वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, इज़ा हतदई तुम, जब तुम हिदायत पर हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने एकदम बयान फरमाया, पर लोगो इस आयत से धोखा न खाना, इस आयत से क्या, इसमें तो बज़ाहिर ये है लोगो तुम अपनी फिक्र कर लो, कोई गुमराह हो जाए तो तुम्हें उससे कोई नुकसान नहीं, इल्लाही मरजुकुम जमिया, सबको इकट्ठे आना है अल्लाह की तरफ, फयुनब्बिकुम बिमा कुंतुम तअमलून, अल्लाह तबारक तआला तुम्हें बता देंगे जो तुम अमल करते हो। फरमाया कि अमर बिल मारूफ और नहीं निल मुनकर, इस आयत की वजह से कोई छोड़ दे उसकी इजाजत नहीं है, वो तो मुस्तकिल है। तो इसका शान नुज़ूल यही है, सहाबा किराम को फिक्र होती थी ये मुनाफिकीन, ये यहूद और ये कुफार ये कलमा क्यों नहीं पढ़ते, इतनी मेहनत करते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अलैकुम अनफुसकुम, अपनी फिक्र में लगे रहो। इससे मालूम हुआ कि आदमी को अपनी फिक्र भी करनी चाहिए। इस्लाम में इज्तिमायत भी है और इनफरादियत भी है, इनफरादी तौर पर भी आदमी को मेहनत करनी अपनी जात पर और इज्तिमाही एतबार से भी। ये नहीं कि इज्तिमायत हो तो और अफराद जो है वो गुम हो जाए, ऐसा भी नहीं, या इनफरादी तौर पर आदमी बहुत कोशिश करे और बाकी उम्मत को छोड़ दे, इसकी भी इजाजत नहीं है। बहरहाल ये फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनु अलैकुम अनफुसकुम, ए ईमान वालो तुम अपनी फिक्र में लगे रहो, अपनी फिक्र कर लो, अलैकुम अनफुसकुम, लाजिम पकड़ो अपनी इस्लाह और अपनी फिक्र। इस जुमले को मैं छोड़ देता हूँ यहाँ, इस आयत की तशरीह, इस आयत की तशरीह बहुत लंबी है कि यह क्या अल्लाह ताला ने फरमाया अलैकुम अनफुसकुम, अपनी इस्लाह की फिक्र क्या कर लो, लाजिम पकड़ो अपने ऊपर। मालूम यह हुआ कि हर शख्स को अपनी इस्लाह की फिक्र होनी चाहिए, मैं कैसे दुरुस्त हो जाऊं, मेरे अमल कैसे दुरुस्त हो जाए, मेरी जिंदगी में कैसे दीन आ जाए, मुझे अल्लाह का ताल्लुक कैसे हो जाए, फिर उसके बाद अफराद पर भी मेहनत कर ले, उम्मत पर मेहनत कर ले। ला यदुर्रुकुम, और कोई नुकसान नहीं देगा आपको, मन दल्ला, वो शख्स जो गुमराह हुआ, इज़ा तदैतुम, जब तुम खुद हिदायत पर हो। इससे मालूम हुआ कि आदमी जब मेहनत कर लेता है फिर दूसरों का नुकसान गुमराह होना उस पर कोई नुकसान नहीं देगा। इल्लल्लाहि मरजुकुम, तुम सबको वापस आना है अल्लाह तबारक ताला की तरफ, जमीअन एक साथ, यानी मैदान महशर में तुम सबको वहां जमा होना है, वहां
नतीजे सामने आ जाएंगे, लिहाजा तुम्हें अब ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, और अल्लाह तबारक ताला तुम्हें उस वक्त बता देंगे जो आमाल तुम करते रहते थे। इसमें मुफस्सिरीन ने एक और चीज भी लिखा है, फरमाया कि इसमें तसरीह इस बात की, बाज मजहब वालों ने अल्लाह ताला के बजाय दूसरे लोगों को इब्नुल्लाह वगैरह को करार दे दिया कि बख्शवाना और पकड़वाना ये तो उनके हाथ में है, हालांकि महशर के मैदान में पकड़ने और बख्शवाने की ये सारा जो है अल्लाह तबारक ताला ही के हाथ में होगा। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم احسن عاقبه छोड़ देना चाहिए, शरीयत में कोई उसकी दलील नहीं है। واذا قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله, और जब उनसे कहा जाता था अब तो कुरान पाक नाजिल हुआ है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, आ जाओ कुरान पाक की तरफ और अल्लाह के नबी सल्लम की तरफ आ जाओ, इस तालीम को ले लो। قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا, वो लोग कहते थे मैं हमारे लिए तो वही काफी है जिस पर हमने अपने बड़ों को पाया है, हम तो उससे हटने वाले नहीं, हमने अपने बड़ों को देखा वो इन जानवरों की ताजीम करते हैं, इनका दूध नहीं इस्तेमाल करते हैं, और आप कहते हैं कि इनका दूध इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको जबा भी कर सकते हैं, इसलिए हम तो वही करेंगे जो हमारे बड़ों ने किया। अल्लाह ताला फरमाते अवलव काना आबाउहुम ला यालमून शैय्यन वला यहतदून, क्या तब भी ये नहीं छोड़ेंगे उनका रास्ता अगरचि वो किसी चीज का भी इल्म न रखते हो और वो हिदायत पर भी न हो, इन्हें न हिदायत उनके पास हो न किसी चीज का इल्म हो, क्या तब भी ये लोग उनका उनका उनकी पैरवी नहीं छोड़ेंगे। इससे मालूम हुआ कि अगर आबाओ अजदाद गलत चीजों में पड़े हुए हैं तो जाहिर सी बात है उनकी पैरवी नहीं कर सकते, लेकिन अगर आबाओ अजदाद सालिहीन है, मसलन अंबिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला है, सहाबे किराम है, औलिया और उलमा है, जाहिर सी बात है उनके पीछे जब चलेंगे तो शरीयत के पीछे ही चलना हुआ ना, या उलमा है सुलह है आइम्मे दीन है और मसाइल पेश करेंगे कुरान हदीस की रोशनी में। यहां फरमाया औलव काना अबू ला यालमून शैया, जाहिल मुतलक अगर हूं उनके, मालूम हुआ कि आइम्मा के बारे में तो यह नहीं है बल्कि